भाई बहनों नमस्कार। कंक्रीट मिक्सचर लिफ्ट मशीन दोस्तों आज आप देख रहे हैं मोहन मिश्रा मल्टीटेक प्राइवेट लिमिटेड गाजियाबाद पे आ सकते हैं दोस्तों। टायर हब टूल बॉक्स खांडी दोस्तों आज आपके लिए दोस्तों मोहन मिश्रा मल्टीटेक प्राइवेट लिमिटेड की ओर से दोस्तों कंक्रीट मिक्सचर लिफ्ट मशीन आज आप वीडियो देख रहे हैं। हैवी ड्यूटी हैवी सॉलिड क्वालिटी दोस्तों आपको मिलने वाली है। सरदार कंपनी का इसमें दोस्तों आपको इंजन मिलने वाला है। पूरे भारत में दोस्तों कहीं भी बहुत कस्टमर कहेंगे वीडियो देख के भैया मशीन कितने की है, नंबर क्या है। भाई स्क्रीन पे नंबर फ्लैश कर दिया है, उस पर कॉल करो, प्राइस भी पता चल जाएगा। किस पर्पस के लिए आपको काम चाहिए, किस पर्पस के लिए आपको मशीन लगानी है अपनी, ठेकेदार हो बिल्डर हो, स्क्रीन पे नंबर फ्लैश कर दिया है दोस्तों। मात्र 10,000 रुपये देके दोस्तों मशीन की बुकिंग करा के आप ये मशीन यहाँ से अपने लिए ऑन ऑर्डर बनवा सकते हैं।